नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है असलम और आप देख रहे हैं ऑनलाइन असलम यूट्यूब चैनल। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है ऑनलाइन असलम यूट्यूब चैनल में और आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम एक एप्लीकेशन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि प्ले स्टोर पर काफ़ी धमाल मचा रहे हैं। बिल्कुल नया है दोस्तों, ये एप्लीकेशन बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है दोस्तों। इस एप्लीकेशन का नाम है फोरशेयर। इसी एप्लीकेशन का मैं आज रिव्यू करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। इस एप्लीकेशन से काफ़ी कुछ बेनिफिट कर सकते हैं आप। इस एप्लीकेशन से अच्छे खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह का आपको इस एप्लीकेशन का लोगो देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों, प्ले स्टोर में भी इस एप्लीकेशन अवेलेबल है। आप मेरे लिंक से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, आपको प्ले स्टोर में जाने की ज़रूरत नहीं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है एप्लीकेशन का, वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए सिंपली इसको मैं ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसे इस पर अकाउंट क्रिएट किया जाता है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ दो ऑप्शन मिलेंगे, एक फेसबुक साइन इन, दूसरा गूगल साइन इन। यानी आप फेसबुक से भी साइन इन कर सकते हैं या फिर गूगल यानी ईमेल के द्वारा भी साइन इन कर सकते हो। मैं फेसबुक के द्वारा साइन इन करने वाले नहीं है, गूगल के द्वारा साइन इन करने वाले। तो नीचे वाले गूगल वाले आइकन पर क्लिक करना है हमें। तो दोस्तों गूगल वाले आइकन पर क्लिक करते ही हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। मेरे मोबाइल में जितने भी ईमेल आईडी लॉगिन रहेंगे सारा का सारा यहाँ पर शो करेंगे। तो आप जिस ईमेल आईडी को सेलेक्ट करना चाहेंगे उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हमें किसी एक को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद कैप्चा आएगा, वेरिफिकेशन लेगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन जो मेरे पास खुला है, 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डालने के लिए बोल रहा है। तो अपने मोबाइल नंबर को मैं डाल लेते हैं। तो दोस्तों मैं अपने मोबाइल नंबर को डाल चुके। अब सिंपली नीचे में सबमिट बटन पर क्लिक करना है। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। रेफर कोड मांग रहा है, इंटर रेफर कोड। आपको रेफर कोड डालना है। मेरे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में रेफर कोड दिया हुआ है, वहाँ से आप रेफर कोड डाल सकते हैं। तो दोस्तों मैं शेयर फॉर एप्लीकेशन को आईडी बनाकर तैयार कर चुके हैं। मैं शेयर फॉर एप्लीकेशन पर अभी हूँ, मैं अभी होम पेज पर हैं। तो इसे अर्न कैसे किया जाता है सिंपली आपको दिखाते हैं। सबसे पहले वॉलेट पर क्लिक करेंगे हम। नीचे में वॉलेट ऑप्शन है, वॉलेट पर जाएंगे, आपको दिखाएंगे। देखिए अभी मेरा अकाउंट में 0 रुपया है, करंट बैलेंस 0 है। अब फिर से होम पेज पर जाएंगे। देखिए दोस्तों इस पर काम के क्या करना है, बहुत सिंपल सा काम है, कोई हार्ड वर्क नहीं है, बहुत आसान वर्क है। तो ये सब इमेज है, कोई सा भी इमेज पर आप क्लिक कीजिए और उस इमेज को कम से कम 4 सेकंड या 5 सेकंड तक देख लीजिए। देखिए दोस्तों मैंने इस इमेज को ओपन किए हैं, कम से कम 4-5 सेकंड देख लें इमेज को। अब फिर 4-5 सेकंड देखने के बाद वहाँ से बैक हो जाना है। उसके बाद फिर वॉलेट पे जाना है। देखिए दोस्तों मेरे 40 पैसा आ चुके हैं अब तक। एक पिक देखने के लिए 40 पैसा मेरे को मिल चुके हैं। अब जितना चाहेंगे उतना देख सकते हैं, जितना चाहें उतना ही आपको बेनिफिट होगा। इसी तरह से कोई सा भी देखते हैं। देखिए दोस्तों ये पिक मैंने ओपन किया, इसको कुछ 2-4 सेकंड देख लें। उसके बाद फिर से वॉलेट पर जाके देखिए दोस्तों 80 पैसा मेरा हो चुका है। नहीं, इसी तरह से 40-40 पैसा करके आपको जितना पिक देखेंगे उतना ही 40-40 पैसा करके आते रहेंगे। आप जितना ज़्यादा देखेंगे उतना ही आएगा। इसी तरह से इस पर अर्न किया है दोस्तों।